हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मेरा नाम हबीब, आप देख रहे हैं टेक्निकल एंड नॉलेज। तो दोस्तों कुछ नया जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों आज मैं करने वाला हूं अपने कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग, जो मैंने ऑफलाइन परचेज किया है। काफी चीप है। तो दोस्तों फटाफट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मेरा कीबोर्ड ये है, ब्लैकबेरी का मैंने खरीदा है, E9 है और ये काफी मुझे पसंद आया। चीप था इसका प्राइस, तो मैंने सोचा इसको खरीदते हैं। मैंने इसे खरीदा है और तो चलिए मैं फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। देखिए सामने से कुछ इस तरीके का लुक आएगा और बैक साइड हम देखेंगे तो कुछ इस तरीके का लुक है। तो E9 है मॉडल इसका। वीडियो स्टार्ट अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट इसकी। तो दोस्तों सबसे पहले कुछ इस तरीके से ओपन हो ये रहा कीबोर्ड और इसको मैं रखता हूँ फटाफट अलग। और मुझे कुछ ये है गाइडलाइंस की, लैबकेयर कंपनी की। ये है गाइडलाइंस की और ये रहा मेरा कीबोर्ड। मैंने इसकी पन्नी हटा दी है, इसको भी रखना फटाफट साइड से। और मैं करता हूँ इसको मैं दिखाता हूँ। तो ये इस तरीके से इसकी डाटा केबल है, USB है, ये है कीबोर्ड है। पीछे से कुछ इस तरीके का लुक होगा। इस पे मुझे मिली है 1 साल की वारंटी। 1 साल की वारंटी मिली है। अगर कुछ खराब होता है तो लैबकेयर कंपनी केयर सेंटर पे इसको दिखा के बनवा सकते हैं। तो दोस्तों मुझे ये मिल गया, काफ़ी चीप रेट था तो मैंने इसे खरीदा और आज मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। अगर आपको भी लेना हो तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।